नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। गाइस अभी ना बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम क्या देखने को मिल रही है, जब भी वो कोई भी स्टोरी को यहाँ पे ओपन करते हैं तो यहाँ पे उन्हें साउंड जो है सुनाई नहीं देता है। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ये स्टोरी है, जबकि इसमें म्यूजिक है, फिर भी जो है साउंड बिल्कुल भी नहीं सुनाई दे रहा है। तो गाइस इस वीडियो में ना मैं आपको बताऊंगा किस तरह से आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं अगर आपको कुछ इस टाइप से प्रॉब्लम देखने को मिल रही है फेसबुक स्टोरी में। फेसबुक स्टोरी का साउंड नहीं आ रहा है तो चलिए जान लेते हैं। सबसे पहले ना आपको फेसबुक को क्लोज कर देना है। आपको जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग्स में, और सेटिंग्स में जाने के बाद सबसे पहले ना आपको नीचे यहाँ पे जाना है ऐप्स में। ऐप्स में जाने के बाद ऐप्स मैनेजमेंट में जाना है। उसके बाद यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है फेसबुक। फेसबुक सर्च कर लेना है और फेसबुक पे क्लिक करना है, और यहाँ पे ना आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा स्टोरेज यूजेस। आपको इस पर क्लिक कर देना है और आपको क्लियर कैश कर देना है। ठीक है, ये आपको कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ से बैक आना है, क्लियर डेटा नहीं करना है। उसके बाद यहाँ पे ना परमिशंस पे क्लिक करना है। परमिशंस पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ना आपको सभी परमिशन को अलाउ कर देना है जो भी अलाउ नहीं है। ठीक है, तो चलिए अलाउ कर देते हैं। तो एक एक करके आपको सभी परमिशन को अलाउ कर देना है। ठीक है, अलाउ करने के बाद यहाँ पे अलाउ हो जाएंगे। उसके बाद आपको यहाँ से बैक आना है, और बैक आने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ से बैक चले जाना है और बैक आना है, बैक आना है। और आपको अपने मोबाइल का ना सॉफ्टवेयर अपडेट देख लेना है। अगर आपके मोबाइल में कोई सॉफ्टवेयर अपडेट आया है तो उसे आपको अपडेट कर लेना है। जैसे कि मेरे फ़ोन में अभी सॉफ्टवेयर अपडेट आया है, तो अभी मेरे फ़ोन में ना इतनी एमबी नहीं है जो मैं पूरा अभी अपडेट करूँ। तो अगर आपके फ़ोन में कोई आया है तो आपको अपडेट कर लेना। ठीक है, उसके बाद आपको क्या करना है, प्ले स्टोर पे जाना है। प्ले स्टोर पे जाने के बाद यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है फेसबुक, और देखना है कहीं फेसबुक अपडेट के लिए तो नहीं। अगर अपडेट के लिए तो सबसे पहले ना आपको अपने फेसबुक को जो है अपडेट कर लेना है। ये जो चीज़ें हैं उन्हें आपको कर लेना है। ठीक है, इसके बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पे इसे अपडेट होने देते हैं। तब तक मैं एक और सेटिंग बताता हूँ। तो इसके लिए सबसे पहले ना आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स में जाना है। मोबाइल की सेटिंग्स में जाना है, और सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पे ना आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन। आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे देखना है वाइब्रेशन ऑन रिंग, आपको ये बंद कर देना है। वैसे इससे कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है तो इसे ऑन रखना है। यहाँ पे जो सबसे मेन सेटिंग है डू नॉट डिस्टर्ब, आपको इस पर क्लिक करना है और देखना है डू नॉट डिस्टर्ब चालू तो नहीं है। अगर चालू है तो इसे आपको बंद कर देना है। शेड्यूल्ड, आपको इस पर क्लिक करना है और देखना है ये चालू तो नहीं है। चालू है तो बंद कर देना। ठीक है, ये करने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पे म्यूट मीडिया व्हेन डू नॉट डिस्टर्ब, तो सबसे पहले और इसको भी आपको बंद कर देना है। यहाँ पे देख सकते हैं, आपको इसे बंद कर देना। म्यूट मीडिया व्हेन डू नॉट डिस्टर्ब इज़ इनेबल। कई बार क्या होता है कि डू नॉट डिस्टर्ब जो है इनेबल होता है तो हमारी जो मीडिया भी जो है वो भी म्यूट हो जाती है, जिस वजह से स्टोरी का साउंड हमें देखने को नहीं मिलता है। ठीक है, उसके बाद आपको यहाँ से बैक आना है और आपको ना सभी साउंड को आपको फुल कर लेना। ठीक है, अब आपको क्या करना है, यहाँ से आपको बैक आना और देखते हैं कि हमारा फेसबुक अपडेट हुआ है नहीं। तो अभी फेसबुक अपडेट हो रहा है। इसके बाद हम क्या करेंगे, हम जाएंगे फेसबुक में। तो चलिए वेट करते हैं थोड़ा। तो अपडेट हो चुका है, तो चलिए यहीं से इसे ओपन करते हैं। और ओपन करने के बाद यहाँ पे ना अब आपको ना एक बार ये अब आपको जो है स्टोरी आपको ओपन करना है। ठीक है, तो गाइस देख सकते हैं आप यहाँ पे गाना आ रहा है। तो गाइस देख सकते हैं यहाँ पे अब साउंड आ रहा है। तो कुछ इस तरह से आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हुई या नहीं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, जिससे मुझे पता चल सके ये वीडियो जो कितने लोगों के लिए हेल्पफुल रही है और कितने लोगों के लिए नहीं।